क्या आप जानते हैं कि अमेरिका ने ऐसा लड़ाकू विमान विकसित किया है जो हवाई युद्ध की परिभाषा ही बदल देगा। आज हम बात करेंगे अमेरिका के नए छठी पीढ़ी के लड़ाकू विमान F-47 की। इसे बोइंग कंपनी विकसित कर रही है। अमेरिका का नवीनतम छठी पीढ़ी का लड़ाकू विमान है। इस विमान में ब्रॉड स्पेक्ट्रम स्टील्थ तकनीक होगी, जिससे यह रडार की पकड़ में नहीं आएगा। साथ ही यह सुपर क्रूज क्षमता से लैस होगा, जिससे यह बिना आफ्टर बर्न के सुपरसोनिक गति से उड़ान भर सकेगा। F-47 में लेजर और माइक्रोवेव आधारित गाइडेड एनर्जी वेपन्स होंगे, जो इसे भविष्य के युद्धों में बढ़त दिलाएंगे। F-47 को मानव संचालित या बिना पायलट के ऑपरेट करने की सुविधा होगी। F-47 के विकास से अमेरिका के हवाई क्षमता में क्रांतिकारी बदलाव आने की उम्मीद है। यह विमान भविष्य के खतरों से निपटने के लिए तैयार किया जा रहा है।